हम लोग देखिए सफ़र कर रहे हैं इलाहाबाद से अपने घर पे सोनभद्र जा रहे हैं। पैसेंजर से रोकते रोकते ले जा रही है, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसा हुआ हम लोग के साथ जो हम लोग आपके साथ बयां कर रहे हैं। और ये बयां करने लायक है नहीं, लेकिन मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि कुछ लोग इस ट्रेन में ऐसे हैं कि छींक के भी सॉरी बोल दे रहे हैं, जैसे कि हुए हमारे दोस्त दिलीप जी और जी, ये लोग छींक के भी सॉरी बोल दे रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो पाद के भी दूसरे पे इल्जाम लगा रहे हैं। बताइए अब वो लोग कौन हैं, ये पता चलने पे हम आपको जल्दी जानकारी देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहिए, सतर्क रहिए, सावधान रहिए। खुश रहिए।